एक समय की बात है। एक घर में एक प्यारी सी कुतिया रहती थी। वह घर के बच्चों के साथ बहुत खुश रहती थी। एक दिन जंगल से एक घायल चीता घर के पास आया। कुतिया ने उसे देखा और अपनी मदद से चीते को इलाज करने की कोशिश की। धीरे धीरे चीता ठीक हो गया और कुतिया से दोस्ती कर ली। जंगल में रहने वाले बाकी जानवरों ने दोनों की दोस्ती को देखा और समझा कि मनुष्य और जंगली जानवर दोनों एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। इस तरह कुतिया और चीते ने एकता और दोस्ती का संदेश दिया।